द ब्यूटी ऑफ नेचर, यू नो व्हाट, जो ब्यूटी नेचर ने हमें दिया है, अगर उसको हम सच में एक्चुअल में हम उसे अपनी नज़रों से देख लेना, तो यार उसके आगे कोई भी खूबसूरती सब फीकी है। कितनी भी कोई हसीन चीज़ हो सब फीकी है। देख रहे हो ये किसी ने नहीं किया है। सोचो ना यार, किसने किया ये? चांद किसने बनाया है ना? शुक्रगुजार रहो उस रब का जिन्होंने ये सारी चीज़ें बनाया है और हमें बनाया है माशाल्लाह।